क्या आपने कभी सोचा है कि फूंकने के बाद इतनी खांसी क्यों आती है? अब यह मत सोचना कि मैं ये क्यों पूछ रहा हूँ। दरअसल हमारी सांस की नलियां यानी ट्रैकियां और ब्रोंकाई छोटे-छोटे बाल जैसे सीलियां से ढकी होती हैं। म्यूकस हमारा सुपर हीरो है जो धूल और कीटाणुओं जैसी हानिकारक चीजों को पकड़ कर रोकता है और सीलियां उन्हें बाहर निकालने में मदद करता है। लेकिन जब कोई इंसान फूंकता है तो खतरनाक केमिकल्स अंदर जाते हैं और ये सीलिया को या तो डैमेज कर देते हैं या अधमरा कर देते हैं। नतीजा, वे हानिकारक चीजें अंदर ही फंस जाती हैं और शरीर उन्हें बाहर निकालने के लिए खांसी का हल्ला मचाता है।